नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रबल अग्रवाल, राधा कृष्ण होम्यो क्लिनिक रामपुर से। आज जिस टॉपिक के ऊपर मैं आपसे बात करने वाला हूं वो है एलर्जिक राइनाइटिस। एलर्जिक राइनाइटिस जो है वो इन्फ्लेमेशन है हमारी नेजल म्यूकोजल मेम्ब्रेन की, जिसकी वजह से हमारे जो कि एक एलर्जन की वजह से कॉज होती है, या फिर जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो ओवर एक्टिव हो जाता है हमारे बॉडी के अगेंस्ट। जो एलर्जीज होती हैं, चाहे वो डस्ट माइट से हो, चाहे वो हाउस डस्ट से हो, या फिर कोई भी पॉलन से एलर्जी हो, या फिर किसी को किसी भी मौसम में एलर्जी होती है, तो इसे हम एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं। इसके कुछ सिम्टम्स होते हैं, हम किसको कैसे पहचानेंगे ये एलर्जिक राइनाइटिस है। इसके अंदर हमारी नाक से पानी आएगा, आंखों से पानी आएगा, आंखों में खुजली रहेगी, तलुए में खुजली रहेगी, गले में खुजली रहेगी, हमारी नाक में खुजली रहेगी, नाक से पानी बहेगा, कई छींकें आएंगी। जैसी हम या तो एटमॉस्फेयर चेंज होगा तो हमें छींकें आने लगती हैं, या फिर जैसे कि टेम्परेचर चेंज होगा, सर्दी से गर्मी में, गर्मी से सर्दी में आएंगे तो हमें छींकें आने लगती हैं। तो ये इसके कुछ सिम्टम्स होते हैं। गले में खराशें रहती हैं, खांसी रहती है, सांस भी फूलने लगती है। इसकी वजह से हम अपने वर्क को भी नहीं कर पाते हैं। किसी किसी को इतनी ज़्यादा परेशानी होती है इन छींकों की वजह से और नाक बहने की वजह से। दो टाइप की होती है। जो सीजनल होती है उसे हम हे फीवर कहते हैं, और जो पूरे साल रहती है उसे पेरिनियल एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं, जो कि पूरे साल रहती है, जिसमें कोई मौसम की देन नहीं है, किसी मौसम से कोई फर्क नहीं है, वो पूरे साल आपको परेशान करता ही है। तो ये सिम्टम्स हैं। कॉज क्या होते हैं इसके? जब हमारा कॉज यही है सबसे मेन कॉज, जो डस्ट एलर्जीज है, जो पॉलन एलर्जी है, या फिर जो टेम्परेचर चेंज होने की वजह से कोल्ड या से हीट से कोल्ड में आने की वजह से किसी किसी को एलर्जीज होती हैं। तो इसके अंदर क्या होता है, जो हमारा आईजीई लेवल होता है, जो एंटी एलर्जिक लेवल होता है हमारी बॉडी का, आईजीई वो हमारा बढ़ जाता है। तो जब आईजीई बढ़ जाता है तो उसकी वजह से जो एक केमिकल ये होते हैं वो निकलता है हिस्टामिन। हिस्टामिन जो है वो मास्ट सेल से निकलता है। उसकी वजह से जब हमारी बॉडी में हिस्टामिन की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी, या फिर क्या कहते हैं आपका आईजी की लेवल बढ़ जाएगा, तब हमें ये एलर्जिक राइनाइटिस होता है। इससे के लिए हमें क्या करना चाहिए? अगर आपको किसी को धूल, धुएं, स्मेल या इन सब चीज़ों से एलर्जी है, जिसकी वजह से उनको खांसी आती है, या जिसकी वजह से उनको जुकाम होने लगता है, या जिसकी वजह से उनको छींकें आने लगती है, तो उन चीज़ों का प्रयोग ना करें। किसी किसी को कुछ सब्जियों से भी होता है, तो वो चीज़ उस चीज़ से बचें जिस चीज़ की वजह से वो हो रहा है। और साथ में इससे बचने के लिए सबसे बड़ा तरीका है मास्क लगाएं। मास्क लगाएंगे तो आपका जो नेज़ल पैसेज है वो कवर रहेगा, तो आपको जिससे एलर्जी होती है वो डायरेक्ट आपके नाक में नहीं घुसेगा, तो जिसकी वजह से आपको दिक्कत नहीं होगी। कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं जो इसके अंदर बहुत अच्छा काम करती हैं। जैसा कि मैंने बताया कि इसके अंदर हिस्टामिन लेवल और आईजीई लेवल बढ़ जाता है, तो कुछ एंटी हिस्टामिक ड्रग्स होती है। तो अगर आपका हिस्टामिन लेवल बढ़ा हुआ आ रहा है तो हमारे होम्योपैथिक में एक मेडिसिन आती है हिस्टामिन 30। अगर आप इसकी 2 बूंद सुबह शाम कम से कम 1 हफ्ते तक लेंगे तो ये एलर्जिक लेवल को थोड़ा कम कर देगा। लेकिन ये मेडिसिन आपने लेनी कि अपने किसी डॉक्टर की सलाह से ही है, अपने आप ये मेडिसिन नहीं लेनी है, क्योंकि अगर सिम्टम्स नहीं मैच कर रहे होंगे तो ज़रूरी नहीं है ये आपको मेडिसिन काम करे। बाकी कुछ मेडिसिन हैं, लेमिना माइनर भी एक मेडिसिन है जो इसके अंदर बहुत अच्छा काम करती है। सेंगुनेरिया निट एक मेडिसिन है जो कि इसके अंदर बहुत अच्छा काम करती है एलर्जिक राइनाइटिस के अंदर। लेकिन अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स ये मेडिसिन काम करती हैं, तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेके ही ये मेडिसिन का इस्तेमाल करें। नहीं तो आप अगर इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो 30 की पोटेंसी में इस्तेमाल करें, चाहे लेमिना माइनर चाहे सेंगुनेरिया नाइट्रेकम 30 में। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन तक इस्तेमाल करें। अगर 10 दिन तक लेने के बाद आपको कोई फ़ायदा नहीं होता है इससे, तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर को संपर्क करें, क्योंकि ये बीमारी पूर्णतः ठीक हो जाती है। जो सीजनल एलर्जीज़ होती हैं वो भी ठीक हो जाती हैं, और जिनको ये पेरिनियल एलर्जीज़ होती हैं जो पूरे साल रहती हैं वो भी ठीक हो जाती हैं, लेकिन लॉन्ग कंटिन्यूड ट्रीटमेंट के बाद। तो ये कुछ सिम्टम्स थे और ये कुछ कारण थे जिनकी वजह से ये एलर्जिक राइनाइटिस होती है। अगर आप में से किसी को भी इस तरह की कोई परेशानी है तो वो हमें भी संपर्क कर सकता है। मेरा नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है। और बाकी इससे बचने का तरीका मैंने आपको बताया कि आप अपना मास्क का उपयोग करें, और जिन चीज़ों से आपको एलर्जी होती है उन चीज़ों से थोड़ा दूर रहें। अगर आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी और मेरी दी गई जानकारी से संतुष्ट है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।